हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका वीवो फ़ोन है और वीवो फ़ोन के सेटिंग्स पे जाकर जो आपके फ़ोन में स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है, तो स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं वीवो फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर। और साथ में जैसे साउंड प्रॉब्लम भी आपके फ़ोन में हो रही है, तो साउंड प्रॉब्लम को भी आप कैसे ठीक कर पाएंगे, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोन के आइकन्स हैं आपके फ़ोन में इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही वाले आइकन्स ओपन होंगे। ओपन होते ही आपको सेटिंग्स आइकन पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करते ही फ़ोन की जो सेटिंग्स है आपके फ़ोन में ओपन हो जाएगी। तो जो आपके फ़ोन की जो स्पीकर की जो नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है सॉल्व कैसे करेंगे, सिंपली साउंड प्रॉब्लम भी कहते हैं। जैसे अगर आपके फ़ोन में साउंड वगैरह सही तरीके से आपके फ़ोन में नहीं चल रहा है, जैसे साउंड वगैरह आपके फ़ोन में जैसे आवाज़ कभी आती है कभी नहीं आती है, साउंड आपका ऑफ हो जाता है, तो उसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे। तो पहले साउंड सेटिंग पे जाएंगे। साउंड सेटिंग्स को हम इस तरीके से ओपन कर लेंगे। ओपन करते ही फिर आपको यहाँ से जाना है। जैसे आपके पास ये है तो आपको यहाँ से वाइब्रेट ऑप्शन को नेवर वाइब्रेट पे कर देना है और ऑफ रखना है। इस तरीके से आप जैसे जो वॉल्यूम है इसको आपको भी अप रखना होगा इस तरीके से। तो इस तरीके से इनको ऑफ रखना है, इनको ऑन बढ़ा देना है वॉल्यूम से प्रॉब्लम ना आए। फिर आपको डू नॉट डिस्टर्ब पे जाना है। जैसे अगर आपके फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है फ़ोन में, जैसे कॉल फीड मतलब कॉल की आवाज़ नहीं आ रही है, रिंगिंग मैसेज साउंड भी नहीं आ रहा है, ऐप साउंड भी नहीं आ रहा है और साथ में मीडिया साउंड भी नहीं आ रहा है, तो उसको जैसे कभी अभी आता है कभी नहीं आता है, तो उसको आप सॉल्व करने के डू नॉट डिस्टर्ब को भी ऑफ़ कर देंगे। तो इसको ऑफ़ करके भी आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपके फ़ोन में स्पीकर भी प्रॉब्लम कर रहा है तो सिंपली तो आपको फ़ोन को यहाँ से पावर ऑफ़ कर देना है। फ़ोन को पावर ऑफ़ करने के बाद इसको आपको पावर ऑन कर लेना है थोड़ी देर बाद, तब इसको हम पावर ऑन कर लेंगे। तो देख सकते हैं कि जो हमारा फ़ोन है पावर ऑन हो चुका है और थोड़ी देर बाद जो हमारा फ़ोन है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा और ऑन होते ही जो हमारी फ़ोन की स्पीकर की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। देख सकते हैं किस तरीके से आप फ़ोन को पावर ऑफ या स्विच ऑफ करके फ़ोन के जो स्पीकर की सेटिंग्स होती है दोबारा से मतलब रीस्टार्ट हो जाती है और दोबारा शुरू से स्टार्ट हो जाती है, जो हमारे स्पीकर की वॉइस है शो करने लगती है। आप देख सकते हैं थोड़ी इंतज़ार करना होगा फ़ोन स्टार्ट होने में। थोड़ी टाइम लग रहा है तो हम थोड़ी और इंतज़ार कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा फ़ोन है ऑन हो चुका है। अब हम स्पीकर को टेस्ट कर लेंगे कि हमारे स्पीकर में वॉइस आई है कि नहीं आई। तो यहाँ से आप स्पीकर वॉइस को भी चेक कर सकते हैं। पहले फ़ोन को ओपन हो जाने के, तो आपको ओपन करना है। ओपन होती है अब यहाँ से स्पीकर को हम टेस्ट कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ से हम वॉइस वगैरह को अटैच कर लेंगे। तो इस तरीके से अपने फ़ोन की स्पीकर की जो नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं वीवो फ़ोन की सेटिंग्स का यूज़ करके। तो आपको वीडियो चाहिए तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करें।